चेक करूँगा कि किस गाड़ी की ज़्यादा स्पीड है। पहले चेक करेंगे लैम्बो की, फिर उसके बाद इस ट्रक की, इसके बाद हम चेक करेंगे डॉज डीमन की, और इसके बाद हम लोग चेक करेंगे मस्टैंग की। देखते हैं किसकी ज़्यादा स्पीड है। और मैं साथ स्पीड लिखूँगा भी, और मैं स्पीड लिखूँगा भी तो चेक करूँगा किसकी स्पीड ज़्यादा होती है। देखते हैं। एक तो यार ये ऐड इतने आते हैं कसम से, ऐड इतने आते हैं ना कसम, दिमाग बंद कर देते। ये फर्स्ट कार होती है इसमें। स्पीड चेक करते हैं किसकी ज़्यादा। मैं 2 मिनट बात करूँगा तब तक अपनी स्पीड मेजरमेंट का पेज खोल। 2 मिनट लैपटॉप पे चेक करूँगा। एंड मोमेंट पे आप लोगों को बताऊँगा कि किसकी स्पीड ज़्यादा थी जब वीडियो एंड करने लगाऊँगा। और मैं स्टार्ट कर देता हूँ, पेज अपने खोल लिया। तो 2 मिनट तो आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर लें। थोड़ा सा आप लोग इंतज़ार करेंगे। मैं एंड मोमेंट पे पेज भी लगा दूँगा जितनी स्पीड होगी इनकी, ताकि आप लोग भी देख लें मैं चीटिंग ना कर रहा हूँ। बस ठीक है, हो गया। चले गाड़ी कर ले बात। लैम्बो है लैम्बो। सो इधर से शॉर्ट करेंगे हम लोग। तो 1 2 3 ओके। भागती तेज है, आप लोग जैसे कि देख सकते हैं। एयरपोर्ट की एंड वाली दीवार होगी, उधर जाकर मैंने गाड़ी रोकनी है स्पीड में, फिर मैं उठा दूँगा। सो लेट्स सी क्या होगा। ओके 244 स्पीड है इसकी लैम्बो की। 244 लैम्बो की स्पीड है। जैसे कि आप लोगों ने बता दिया, तो याद रखिएगा। लास्ट में मैं आप लोगों को दिखा दूँगा जब वीडियो एंड होगी कि किसकी स्पीड है। 244 इज लैम्बो स्पीड, ये मैं बता दूँ। अब ट्रक की भी स्पीड देखेंगे, देखते हैं ट्रक कितना दौड़ता है।
राइट कर लो 200 इसकी टोटल स्पीड 200 है ट्रक की। 200 पे जाता है ये ट्रक अपने आप को लेके। और एक फजूल एड आप देखते हैं डॉज डीमन का। आप लोग देख सकते हैं डॉज डीमन कितनी प्यारी लग रही है मेरी मसल कार में। ये कर लेते हैं ट्रैक। डॉज डीमन का आप लोगों ने मुँह देख लिया होगा। इधर खड़ी करेंगे। सो रेडी हैं आप लोग 1 2 3 301 इसकी स्पीड है टोटल डॉज डीमन की 301 ओके नाइस स्पीड। एक तो ये एड फजूल में तंग करते हैं मुझे। अब देखते हैं मस्टैंग की कितनी स्पीड है। लेट्स सी मस्टैंग कितनी पावरफुल है। लेट्स सी मेरी फेवरेट गाड़ी है मसल कार में ये बंदी। और इसकी कई दफ़ा आवाज़ भी लॉस हो जाती है इस गेम के अंदर। तो ये ग्लिच है इस गेम का। डोंट बी स्केयर। कैसी गाड़ी करती है हरकतें इस पे आप रखना चाहिए। सो ये मस्टैंग है जैसे कि आप लोग को नज़र आ गई। तो स्टार्ट करते हैं। चल 1 2 3 गो। इसका लॉन्च बहुत अच्छा है। ओके ये तो ऐसे लेके जा रही स्पीड को जैसे पता नहीं क्या हो भैया। ब्रो मस्टैंग तो पागल हो गई। ओफ सारा गाड़ियों का बीट कर गया। मस्टैंग बीट कर गया। मस्टैंग बीट द शिट आउट ऑफ देम। ओ भाई 247 347 सॉरी 347 मस्टैंग ने किया। तो हम लोग वीडियो एंड उधर करेंगे और आप लोगों को पेज भी हम दिखा देंगे कि कितनी किसकी फर्स्ट पोजीशन किसकी सेकंड किसकी। तो वीडियो उधर एंड करेंगे और आप लोगों पर लॉन्च भी देख सकते हैं कि कितना अच्छा लॉन्च है। और आप लोग देख सकते हैं कि मस्टैंग पागल हुई है इस टाइम। ओके भागती तेज़ है बहुत ज़्यादा है। मैड कार और इसकी ब्रेक भी मैड है। तो ये है जी मस्टैंग और ये पेज है। जैसे कि आप लोगों ने देख ली कितनी स्पीड थी। पेज पे देख लिया आप लोगों ने। ये पेज है
तो अल्लाह हाफिज़।